क्या आप जानते हैं हेलो दुनिया दोस्तों, में आज मैं मौजूद दिखाने है एक जा रहा ऐसी हूँ आपको अनोखी कुदरती जगह आईना, है जहां आकाश जिसको का देखकर प्रतिबिंब आप हैरान हूबहू रह जाएंगे। जमीन पर आइए दिखता है, देखते जिस हैं। कारण इस जगह को इस प्राकृतिक वीडियो आईना को कहा आप लास्ट जाता है। तक जरूर यहाँ दूर दूर देखिएगा। तक कोई भी पेड़ पौधे या घर कुछ भी दिखाई नहीं देता और ऐसा लगता है मानो जमीन और आसमान दोनों मुझे मिले हुए पता है हो। आप इसको बेसिकली इस देखकर खूबसूरत जगह का बहुत नाम है हैरान सालार होंगे। डे उयूनी, जो साउथ अमेरिका के बोलीविया देश में है। लेकिन यहाँ पर आकाश का प्रतिबिंब आखिर जमीन पर क्यों दिखता है, चलिए जानते हैं। दरअसल यह जगह दुनिया वाकई का में सबसे बड़ा कुदरत नमक का का नायाब मैदान करिश्मा है, है जो ये। 10,500 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, यानी इंडिया के त्रिपुरा स्टेट के बराबर। लेकिन Very जब बारिश beautiful होती है place। तो इस पूरे नमक के मैदान में पानी की पतली परत बन जाती है, जिस Wow, कारण पानी इतना सफेद और wonderful। साफ हो जाता है कि वो एक आईना की तरह काम करता है। और यही वजह है कि आसमान का प्रतिबिंब पानी में हूबहू दिखने लगता है।